Hello students, good afternoon to all. Myself Soumya Dikshit and I'm your maths faculty from New Light Pre Foundation. Hoping that you all are just doing well in your boards exam and I wish that your maths paper is also going to be like that. So without wasting our time, we are just going to start our today's session. Students, basically today's session is your MCQ session in which I have tried to cover up all the MCQs from different chapters. Without wasting time, let's start this. But before this, you all have to do one thing, that by the end of this session, you all have to tell me your score, that out of these 25 questions, how many questions you all have attempted correct. So let's start the session. Here's your first question, which is from your real numbers, where the HCF is given to you and LCM you have to find and the product of the number is also given to you. So students, you all are knowing this thing, ki jab hum LCM into LCM karte hain, तो उसका जो प्रोडक्ट होता है वो नंबर्स के प्रोडक्ट के इक्वल होता है. तो यहाँ पे HCF हमको दिया हुआ है 12 और LCM हमको फाइंड आउट करना है और A इंटू B की वैल्यू हमको ऑलरेडी दी हुई है 1800. सो स्टूडेंट्स, इफ़ वी वॉन्ट्स टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ दिस LCM, तो LCM इज इक्वल्स टू वॉट, दैट 1800 अपॉन 12 एंड LCM इज इक्वल्स टू वॉट, इट विल बी योर 150. So the correct option will be your 150. If you wants to verify your answer, so when you will substitute the values over here in this formula, you are just going to get LHS is equals to RHS. So proceeding to the next question now. Here is the question, the non-zeros value of P and Q, for which P and Q are the zeros of this quadratic polynomial. This is your quadratic polynomial because here the power is your 2 and it is in its general form, which is your what? AX square plus BX plus C. अब इस quadratic polynomial के जो आपको zeros दिए हुए हैं, जो generally हम क्या let करते हैं, alpha and beta, but for this question हमको alpha की जगह क्या लेना है, P, और beta की जगह हमको क्या लेना है, Q. इस quadratic polynomial के आपको ये zeros दिए गए हैं, P and Q. अब आपको यहाँ पे बताना है कि P और Q की कौन सी possible values हम ले सकते हैं. तो स्टूडेंट्स, आप लोग सबको पता होगा दैट अल्फ़ा प्लस बीटा, दैट इज़ योर सम ऑफ द जीरोज़ जो होता है वो माइनस का बी बाय ए होता है. यहाँ पे जो वैल्यूज़ आएंगी वो आएगी पी प्लस क्यू इज इक्वल्स टू, अगर इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग हम माइनस बी बाय ए की वैल्यू निकालते हैं तो ये आ जाएगा आपका माइनस का पी. व्हेन यू विल ट्रांसपोज इट, तो क्यू इज इक्वल्स टू माइनस पी एंड देन माइनस पी, तो क्यू इज इक्वल्स टू आपका आ जाएगा माइनस 2p. अगर आप इसको उधर ट्रांसपोज कर देते हैं तो 2p की वैल्यू आपको मिल जाएगी, दैट इज माइनस q. अभी अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस इज इक्वल्स टू व्हाट होता है हमारा, c बाय a, और c यहां पे हमारा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, q. तो यहां पे अल्फा की जगह हम लेंगे p और बीटा की जगह हम लेंगे q, तो c बाय a की वैल्यू हमको मिल जाएगी q. Q से Q क्या हो गया, कैंसिल, P की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, 1 आ गई. ठीक है, अब बेटा इस वैल्यू को हम इस इक्वेशन में क्या करवा देते हैं, सब्सटीट्यूट करवा देते हैं. तो P की जगह अगर आप 1 सब्सटीट्यूट करते हो तो 2 इंटू 1 इज इक्वल्स टू माइनस क्यू, तो 2 इज इक्वल्स टू माइनस क्यू, तो Q इज इक्वल्स टू क्या मिल गया आपको, माइनस 2. तो करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, 1, -2, बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू टेक आउट द वैल्यू ऑफ P. So the value of P will be your 1. It means the third option is your correct one. The third question, the pair of equation x is equals to a and y is equals to b graphically represent the lines which are. ये आपका कौन से chapter से question लिया गया, it is from your linear equation in two variables, जहाँ पे आपको इनका graphical nature बताना है as well as उसका आपको intersecting point भी बताना है. तो students, आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से पता होगी, अगर हम लोग सपोज x इज इक्वल्स टू 3 या फिर y इज इक्वल्स टू 4 एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो इस वाले इक्वेशन में आपका y जो पॉइंट है वो क्या है, 0, और इस वाले इक्वेशन में आपका x पॉइंट क्या है, 0 है. हमको ये चीज़ बहुत अच्छे से पता है कि जो यहाँ पे आप इस इक्वेशन में देख रहे हो, अगर y पॉइंट 0 है तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो आपका y एक्सिस के पैरेलल बनेगा, और इस वाली इक्वेशन में जो आपका इसका ग्राफ हम प्लॉट करेंगे तो वो हमारा x एक्सिस के पैरेलल बनेगा. इट मीन्स जो एक्सिस हमारी 0 होती है, जो लाइन ऑफ ग्राफ बनता है वो उसी एक्सिस के हमारा पैरेलल बन जाता है. इस क्वेश्चन में हमको यहाँ पे पर्टिकुलर वैल्यू ए और बी की नहीं दी गई है, जनरल फॉर्म में उसको ए और बी लेट किया गया है.
तो अगर हम इसका ग्राफ प्लॉट करते हैं, तो सपोज अगर हमारा ये कार्टेशियन प्लेन अगर हम लेट कर रहे हैं, सो दिस इज योर एक्स एक्सिस एंड दिस इज योर वाई एक्सिस, नेगेटिव एक्सिस बनाने की यहाँ पे कोई आपको ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे अगर x इज इक्वल्स टू a है, तो a आपकी कोई भी पॉजिटिव वैल्यू आप ले सकते हो। तो अगर x इज इक्वल्स टू a, सपोज मैं कर रही हूँ वो a पॉइंट हमारा यहाँ पे है, ठीक है। अब इसमें y एक्सिस इज ज़ीरो, जब y एक्सिस ज़ीरो है इट मीन्स ये जो पॉइंट है वो आपका एक्सिस के ऊपर लाई करेगा कहीं ना कहीं। तो ये हो गया हमारा, ये जो कोऑर्डिनेट है वो रिप्रेजेंट कर रहा है हमको a कॉमा ज़ीरो। इसी तरीके से y इज इक्वल्स टू b दिया गया है, तो y इज इक्वल्स टू b का मतलब है कि उसमें जो आपका x एक्सिस है वो ज़ीरो दिया गया। अगर x एक्सिस आपका ज़ीरो है, सपोज कर रहे हैं कि वो b पॉइंट जो है वो y एक्सिस में कहीं यहाँ पे लाई कर रहा है, तो इसका जो कोऑर्डिनेट बनेगा दैट इज़ योर ज़ीरो कॉमा b। अब अगर इसका हम लाइन ग्राफ बनाते हैं, तो बेटा मैंने क्या बोला, इसमें अगर x एक्सिस दिया गया है, y एक्सिस ज़ीरो है, तो इस वाले इक्वेशन का जो आपका ग्राफ बनेगा वो आपका y एक्सिस के पैरेलल बनेगा, बिकॉज y एक्सिस ज़ीरो है। तो अगर हम इसका लाइन ऑफ ग्राफ बनाते हैं तो वो कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। दूसरी वाली इक्वेशन में y इज इक्वल्स टू b दिया गया, इट मीन्स वहाँ पे क्या है, x हमारा ज़ीरो है। अगर x ज़ीरो है तो ग्राफ जो बनेगा वो x एक्सिस के पैरेलल बनेगा, सो दिस इज़ योर x एक्सिस। तो इसका अगर हम ग्राफ बनाएंगे तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा। इंटरसेक्टिंग लाइंस आपको मिल रही हैं बिकॉज दे आर इंटरसेक्टिंग एट दिस पॉइंट ओनली। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट कैसे निकालेंगे, कार्टेशियन प्लेन के अकॉर्डिंग आपको पता है कि कोऑर्डिनेट्स निकालने के लिए पहले आप एक्स एक्सिस को लिखते हो। तो एक्स एक्सिस किस पॉइंट पे इसको इंटरसेक्ट कर रही है, ए पॉइंट पे, और वाई एक्सिस कर रही है इसको बी पॉइंट पे। तो लाइंस आर इंटरसेक्टिंग इन इट एंड द कोऑर्डिनेट्स वेयर द लाइंस आर इंटरसेक्टिंग इट विल बी योर ए कॉमा बी। सो ऑप्शन सेकेंड इज करेक्ट। Now the next question in triangle ABC, this question is from your triangle chapter. इसमें आप लोग अच्छे से सिमिलैरिटी देख लीजिएगा, सिमिलैरिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस, और आपका इसमें बीपीटी बहुत इंपॉर्टेंट है, बीपीटी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पिछले साल भी आया था और इस साल भी चांसेस हैं आने के, तो बीपीटी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, फिगर वगैरह उसका कंस्ट्रक्शन अच्छे से पूरा मेंशन करके आप उसमें उसकी प्रैक्टिस कर लोगे। इस क्वेश्चन में आपने देखा, जैसे ही हमने यहाँ पे एक वर्ड देखा बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, एंगल इज गिवन टू अस, अगर एंगल दिया गया है तो एक हमने थ्योरम पढ़ी है सिमिलैरिटी चैप्टर में, दैट इज योर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। एंगल बाइसेक्टर थ्योरम क्या कहती है कि जो इसकी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स हैं विद रेफरेंस टू दिस एंगल, तो अकॉर्डिंग टू दैट थ्योरम जो हमारा स्टेटमेंट बनेगा, मैथमेटिकल स्टेटमेंट, इट विल बी वॉट, ए बी अपॉन ए सी इज इक्वल्स टू बी डी अपॉन डी सी, ठीक है। द रेशियो ऑफ दीज टू साइड्स विल इक्वल टू द रेशियो ऑफ दीज टू साइड्स, इज इट क्लियर टू एवरी वन? ओके, नाउ वेन वी आर सब्सटीट्यूटिंग द वैल्यूज ओवर हेयर, सो द वैल्यू ऑफ ए बी इज गिवेन टू अस 5, सो वी आर जस्ट राइटिंग हेयर 5, देन द वैल्यू ऑफ ए सी इज नॉट गिवेन टू अस, तो वील लेट दिस साइड एज एक्स, तो यहाँ पे इसको हमने एक्स लेट कर लिया। BD हमको क्या दिया हुआ है, BD इज योर 2, एंड DC क्या दिया हुआ है 1.8। इफ़ वी आर रिमूविंग द डेसिमल फ्रॉम हेयर, तो यहाँ पे 0 बढ़ा लिया, इधर आ जाएगा तुम्हारा 10/9, ठीक है। व्हेन वी आर जस्ट डूइंग द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ऑफ इट, तो ये 1 टाइम्स एंड दिस इज ऑफ 2 टाइम्स, तो ये आ जाएगा 2x इज इक्वल्स टू 9, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी 9/2, इट मीन्स योर ऑप्शन नंबर 3 इज करेक्ट। तो बेटा ये कौन सा थ्योरम था, दिस वॉज योर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। और एंगल बाइसेक्टर थ्योरम में क्या होता है कि जो साइड्स इस एंगल को कंटेन करती हैं एज वेल एज इस एंगल के जो ऑपोजिट साइड्स होते हैं उन दोनों का रेशियो क्या हो जाता है, सेम हो जाता है। अब एंगल बाइसेक्टर थ्योरम आपके पास एज अ क्वेश्चन भी आ सकती है इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चन, तो आप इसको भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। वैसे इसका मैथमेटिकल स्टेटमेंट ही याद रखना ज़रूरी है, दैट द रेशियो ऑफ दीज टू साइड्स विल इक्वल्स टू द रेशियो ऑफ दीज टू साइड्स, ओके। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम योर ट्रिग्नोमेट्री, इट इज़ योर सेक स्क्वायर थीटा, 1 + sin θ, 1 - sin θ, और इस पूरे LHS की जो वैल्यू है इट इज़ इक्वल्स टू योर k। अभी आपको इसको सॉल्व करना है और उसमें से फिर आपको k की वैल्यू बतानी है। तो k की वैल्यू के लिए बेटा यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल अकॉर्डिंग टू द बोडमास रूल हम लोग ब्रैकेट सॉल्व कर लेते हैं। तो 1 + sin θ, 1 - sin θ, आपको ये किसी आइडेंटिटी के फॉर्म में दिखाई दे रहा होगा, इट इज़ इन द फॉर्म ऑफ a + b एंड a - b,
और उसका एक्सपेंशन क्या हो जाता है आपका, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो व्हेन यू विल मल्टीप्लाई दीज टू ब्रैकेट्स टुगेदर यू आर जस्ट गोइंग टू गेट 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा. एंड अकॉर्डिंग टू द स्क्वायर रिलेशन, तीन स्क्वायर रिलेशन है ना, अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा. तो जो पहला आपका स्क्वायर रिलेशन है दैट इज योर व्हाट, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल्स टू 1. तो वहां से अगर आप साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल्स टू 1 है, तो यहाँ से 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा की जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी आपकी, कॉस स्क्वायर थीटा. तो इतने के जगह यहाँ पे अगर हम सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो हमको क्या मिल जाएगा, ये मिलेगा हमको कॉस स्क्वायर थीटा. अब सेक और कॉस में एक रिलेशन होता है. सेक और कॉस में क्या रिलेशन है कि दैट दे आर जस्ट रेसिप्रोकल ऑफ ईच अदर, है ना. अगर हम सेक का रेसिप्रोकल कर दे तो कॉस आ जाएगा, कॉस का रेसिप्रोकल कर देंगे तो सेक आ जाएगा. तो किसी एक का भी आप रेसिप्रोकल कर सकते हो. तो यहाँ पे हम लोग कॉस स्क्वायर थीटा की जगह क्या लिख सकते हैं, 1 अपॉन सेक स्क्वायर थीटा. ठीक है, ये इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल. आंसर क्या आ गया आपका, 1. तो विच ऑप्शन इज गोइंग टू बी राइट, योर थर्ड वन. ओके, इस चैप्टर में बेटा जितने भी आइडेंटिटीज़ हैं सब प्रैक्टिस कर लीजिए. कोशेंट रिलेशन हो गया आपका, रेसिप्रोकल रिलेशन हो गया, ठीक है. जितने भी आपके रेशियोज़ बन रहे हैं अलग अलग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के, वो सब प्रैक्टिस कर लीजिए. सबसे पहले तो एनसीईआरटी में जितनी भी आइडेंटिटीज़ आपके बेस क्वेश्चंस दिए गए उन सबको लगा लीजिए, ठीक है. क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री में जो आइडेंटिटी वाला पार्ट है, अगर आप फाइनल स्टेप तक नहीं भी पहुंच पा रहे हो तो 3-4 स्टेप्स अगर आप सॉल्व कर लोगे तो स्टेप मार्किंग इज गोइंग टू बी देयर स्टूडेंट्स. ओके, तो उसके लिए आपको ये सारे रिलेशंस, जितने भी आपके स्क्वायर रिलेशंस हैं, कोशेंट रिलेशंस हैं, रेसिप्रोकल रिलेशंस हैं, इन सबका लर्न होना बिल्कुल बाय हार्ट, इट्स कंपल्सरी. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम विच चैप्टर, दिस इज योर व्हाट, स्टैटिस्टिक्स. और स्टैटिस्टिक्स में आपका एक क्वेश्चन आना ही आना है, जो कि है कौन सा, जिसमें कि हमको निकालनी होगी मिसिंग फ्रीक्वेंसीज, F1, F2 की वैल्यू, A और B की वैल्यू, ठीक है. ये क्वेश्चन तो आपका बिल्कुल पहले से ही हम आपको बता दे रहे हैं, पेपर लीक एक तरीके से आप समझ सकते हो कि F1, F2 वाला क्वेश्चन, जितना भी मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला क्वेश्चन होगा, एक तो आपको वहाँ से मिलने वाला है. और वो आप तभी कर पाओगे जब आपको मीडियन के फॉर्मुलेज अच्छे से तैयार होंगे या मीन का फॉर्मूला अच्छे से तैयार होगा, क्योंकि इन्हीं पे बेस्ड आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा. तो ये क्वेश्चन आपको ये वैल्यू समझ में आ रही होंगी, UI है, FIUI है, सिग्मा FI है, ये सब कौन से फॉर्मूले में यूज़ होता है. हमने तीन फॉर्मूलेज पढ़े थे, कौन कौन से, एक हमने पढ़ा था डायरेक्ट मेथड, फिर हमने पढ़ा था एज्यूम्ड मीन, और फिर हमने पढ़ा था स्टेप डेविएशन. तो डायरेक्ट मेथड में क्या होता था, एक बार हम जल्दी से उसको रिवाइज कर लेते हैं. अगर एक्स हमारा मीन यहाँ पर डिनोट कर रहा है, तो डायरेक्ट मेथड में हमारा क्या होगा, समेशन ऑफ XIFI अपॉन सिग्मा, यहाँ पे FI आ जाएगा, जहाँ पे XI क्या डिनोट करता है, हमारा क्लास मार्क डिनोट करता है, जिसका होता है वैल्यू अपर लिमिट, या फिर X1 प्लस X2 अपॉन 2 कर सकते हो, जहाँ पे X1 आपका डिनोट करेगा अपर लिमिट और ये डिनोट करेगा आपका लोअर लिमिट. इसके बाद ये फॉर्मूला हमारा मीन का हो गया, ठीक है. अब ये अगर मीन का फॉर्मूला है डायरेक्ट मेथड का, तो एज्यूम मीन का क्या हो जाएगा, एज्यूम मीन में भी अगर हम इसको इसी मीन को अगर एक्स बार से डिनोट कर रहे हैं, तो उसके लिए हमारा फॉर्मूला बनता है सिग्मा FIDI अपॉन में आ जाएगा सिग्मा FI प्लस A, और A क्या है आपका, ये दिस इज योर एज्यूम्ड मीन. अभी अगर यहाँ पे देखते हैं लास्ट मेथड जो है हमारा, दैट इज योर स्टेप डेविएशन, और ये क्वेश्चन हमारा कौन से उस पर बेस्ड है, इट इज ऑल्सो बेस्ड ऑन द वेरी सेम मेथड, ठीक है. तो इसमें क्या होगा, ये सिग्मा FIUI अपॉन में सिग्मा FI इंटू एच प्लस ए हो जाता है. सो दिस दीज आर द थ्री फॉर्मूलाज, दिस फर्स्ट वॉज ऑफ फ्रॉम डायरेक्ट मेथड, दिस इज ऑफ एज्यूम मीन, एंड दिस इज ऑफ स्टेप डेविएशन. अब इस क्वेश्चन में अगर बेटा बढ़ते हैं, तो यहाँ से कुछ वैल्यूज आ जाती है. एक UI की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, और एक आपको DI की वैल्यू पता होनी चाहिए, बिकॉज UI की वैल्यू किस पर डिपेंडेंट है, DI पर डिपेंडेंट है. तो DI की वैल्यू क्या होती है आपकी, XI माइनस A, एंड UI की वैल्यू क्या हो जाएगी, इट इज़ वॉट, DI अपॉन एच, और DI क्या होता है, XI माइनस A अपॉन में H आ जाएगा, ठीक है. अब इस क्वेश्चन में हमको X बार, मतलब हमको कहीं ना कहीं से मीन कैलकुलेट करना है, और अगर मीन कैलकुलेट करना है तो UI अगर यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, इट मींस हमको यहाँ पे स्टेप डेविएशन ही लगाना पड़ेगा. अब इस क्वेश्चन में अगर स्टेप डेविएशन लगा कि हमको मीन निकालना है, तो हमको H भी पता होना चाहिए और हमको A भी पता होना चाहिए.
ठीक है। अगर फर्स्ट वाला एक्सप्रेशन जो हमको यहाँ पे गिवन है कि दैट यू आई इज इक्वल्स टू एक्स आई माइनस 25 अपॉन 10, तो अगर हम इसको इस वाले फॉर्मूले से कंपेयर कर ले, अगर ये वाले फॉर्मूले से इसको हम कंपेयर कर लेते हैं एक्स आई माइनस ए अपॉन एच से, तो इट मीन्स कि ए की वैल्यू हमको दी गई है 25 और हमको h की वैल्यू दी गई है 10, ठीक है। a की वैल्यू है हमारी 25 और h की वैल्यू है 10, और हमको निकालना क्या है, मीन निकालना है। तो मीन अगर निकालना है तो एक बार ज़रा स्टेप डेविएशन का हम फॉर्मूला लिख लेते हैं यहाँ पे, दैट x बार इज इक्वल्स टू व्हाट, सिग्मा एफ आई यू आई अपॉन में आ जाएगा सिग्मा एफ आई इन टू h प्लस a। अब एक एक करके आप वैल्यू इधर सब्सटीट्यूट करवा दीजिए, तो देखिए इधर सिग्मा एफ आई यू आई की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, 20 दी गई है, ठीक है। इसके बाद एच की वैल्यू आपको कितनी गिवन है, 10 गिवन है। सिग्मा एफ आई आपको कितना गिवन है, 100 गिवन है। और आपका ए कितना गिवन है, आपको गिवन नहीं था पर हमने कंपेयर करके निकाला था इसको, कितना आया था हमारा ये 25, ठीक है। 0 0 आपके क्या हो गए, कैंसिल हो गए, तो 25 प्लस 2 विल गिव यू व्हाट, 27। और ये रहा हमारा 27, इट मींस द फर्स्ट ऑप्शन इज योर करेक्ट वन। तो बेटा ये कौन सा मेथड है आपका, डायरेक्ट मेथड, दिस इज योर एज्यूम्ड मीन, जहाँ पे ए क्या स्टैंड करता है, एज्यूम मीन को ए डिनोट करेगा, और ये है तुम्हारा स्टेप डेविएशन, जहाँ पे एच क्या डिनोट कर रहा होता है, हमारा क्लास का साइज डिनोट करता है, ठीक है। तो एक तरीके से आपके स्टैटिस्टिक्स के तीनों मेथड जिसके थ्रू हम मीन फाइंड आउट कर सकते हैं वो हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट 0 to 5, ये आपको ओवरलैपिंग क्लास इंटरवल दिया गया है, जिसमें कि एक क्लास का जो अपर लिमिट है वो दूसरे क्लास के लोअर लिमिट के इक्वल है, और आपको इसमें क्या निकालना है, द सम ऑफ द अपर लिमिट ऑफ द मीडियन क्लास एंड द मॉडल क्लास। तो मीडियन क्लास और मॉडल क्लास आपको पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा इसमें, उसके बाद दोनों के अपर लिमिट्स का आपको सम निकालना है। तो अब इसमें मीडियन क्लास और मॉडल क्लास कैसे निकाला जाता है उसका एक बार रिविजन कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले स्टूडेंट्स आपको एक टेबल फ्रेम करना पड़ेगा, जहाँ पे आपका क्या होगा, इधर आप लिखोगे दैट इज आपके क्लासेस आ जाएंगे यहाँ पे, जो भी आपको मेंशन है, उसके बाद इधर आपका आ जाएगा फ्रीक्वेंसी आ जाएगा। और मीडियन क्लास के लिए एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है जिसको हम लोग बोलते हैं CF। CF क्या होता है, दैट इज़ योर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी अगर यहाँ पे सबसे पहले अगर मीडियन क्लास फाइंड आउट करना है तो वो आपको निकालना पड़ेगा, ठीक। तो सबसे पहले अगर हम क्लासेस की बात करें तो 0 to 5, देन 5 to 10, 10 to 15, 15 to 20, एंड देन 20 to 25। अब इसका यहाँ पे मीडियन क्लास में अभी आपका एक्स आई का कोई रोल नहीं है, डायरेक्टली आप यहाँ पे फ्रीक्वेंसी लिख सकते हो, दैट इज़ योर 10, 15, 12, 20 एंड 9। वैसे एक्स आई होता क्या है स्टूडेंट्स, दिस इज़ योर क्लास मार्क, जो सारे जितने भी अभी अगर आपको यही सेम क्वेश्चन मीन निकालने के लिए दिया जाता तो उसमें ये बहुत वाइटल रोल प्ले करता, जिसमें आपको एक्स आई की वैल्यू निकालनी पड़ती। और एक्स आई की वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, 0 + 5/2 करके, दैट इज़ अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट अपॉन 2, ठीक है। अभी इसमें हम इसको स्किप कर रहे हैं बिकॉज मीडियन क्लास में अभी इसका कोई रोल नहीं है हमारे पास। अभी सबसे पहले हमको क्या करना है, इसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालना है। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के लिए द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ऑफ द फर्स्ट क्लास विल रिमेन एज सेम, ठीक है। वट एवर फ्रीक्वेंसी इज रिटन हेयर, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी उतना ही होगा। तो अगर इसका फ्रीक्वेंसी 10 है तो इसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी 10 हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे 10 + 15 विल बी योर वॉट 25, 25 and 12 इज योर वॉट 37, एंड 37 + 20 विल गिव यू 57, एंड 57 + 9 इज योर 66, ठीक है। और ये जो वैल्यू होती है ये तुम्हारा क्या होता है, कैपिटल N, ठीक है। और अगर हमें मीडियन क्लास निकालना है तो मीडियन क्लास के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको n by 2 की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो n by 2 कितना हो गया, 66/2, दैट इज 33। अब आप ये देखो कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में 33 को कौन सा नंबर एक्सीड कर रहा है, ठीक है। तो 33 को हमारा ये वाला नंबर एक्सीड कर रहा है ना, तो अगर ये वाला नंबर एक्सीड कर रहा है इट मीन्स कि 37 इज ग्रेटर देन 33, और यही एक ऐसा क्लास था जिसने जस्ट 33 को एक्सीड किया था। तो हमारा ये वाला जो क्लास बनेगा ये बन जाएगा हमारा मीडियन क्लास, ठीक है। मीडियन क्लास के लिए सिंपली आपको क्या करना है,
आपको सबसे पहले CF निकालना है, CF के बाद आपको N की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। N क्या होगा? जो CF का आपका लास्ट ऑब्जर्वेशन होगा, या फिर बोल सकते हैं कि समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी जो होता है वही आपका क्या होता है, N होता है। ठीक है, तो N बाई 2 की वैल्यू कितनी आ गई, 33। और 33 को जस्ट क्रॉस करने वाला जो क्लास है वो कौन सा है आपका, 37। तो ये हमारा कौन सा क्लास हो गया, मीडियन क्लास हो गया। अभी मीडियन क्लास के साथ साथ हमको मॉडल क्लास भी चाहिए। तो मॉडल क्लास क्या होता है, मोड द मोस्ट फ्रीक्वेंट ऑब्जर्वेशन ऑफ द डेटा। तो इसका अगर हम देखें, जो फ्रीक्वेंट होगा तो उसका फ्रीक्वेंसी भी ज़्यादा होगा। तो फ्रीक्वेंसी इसमें सबसे ज़्यादा आपको किसकी दिख रही है, 20 की दिख रही है। इट मींस आपका ये वाला जो क्लास है वो कौन सा क्लास है, ये है आपका मॉडल क्लास, और ये वाला जो क्लास है इट इज़ योर मीडियन क्लास। ठीक, हमने मीडियन क्लास, हमने मॉडल क्लास दोनों इवैल्यूएट कर लिए यहाँ से। अब हमको क्या करना है, इन दोनों के अपर लिमिट्स का सम करना है। तो व्हाट इज़ द अपर लिमिट ऑफ दिस मीडियन क्लास, दिस इज व्हाट, दिस इज योर लोअर लिमिट एंड दिस इज योर अपर लिमिट। ओके, दिस इज़ योर लोअर लिमिट एंड दिस इज़ योर अपर लिमिट। तो इसके हिसाब से अगर हमें दोनों के अपर लिमिट्स का सम करना है, तो 15 वॉज द अपर लिमिट ऑफ द मीडियन क्लास एंड 20 वॉज द अपर लिमिट ऑफ द मॉडल क्लास। तो 20 प्लस 15 विल गिव यू 35। तो इट मीन्स ऑप्शन नंबर 4 इज राइट। नाउ कम टू द 8th क्वेश्चन। इफ S1 एंड S2 आर टू स्क्वेयर्स फिगर्स, इफ S1 इज द स्मॉलेस्ट स्क्वायर एंड द लेंथ ऑफ इस साइड इज 1 सेंटीमीटर, तो सबसे पहले यहाँ पे बना लेते हैं हम लोग दो स्क्वायर्स। ठीक है, एक हमारा ये बन गया स्क्वायर, ड्राइंग पे मत जाइएगा, ठीक है, और ये हमारा दूसरा स्क्वायर हो गया। बिकॉज ओनली वी आर डिस्कसिंग हियर द MCQs, आपको कॉन्सेप्ट पे ज़्यादा फोकस करना है कि आप 25 MCQs में से कितने MCQs सही कर ले रहे हो, दैट इज़ द मेन थिंग ऑफ दिस टाइम। अभी S1, S2 हमारे दो स्क्वायर्स हैं, हमने लेट कर लिया कि ये हमारा S1 है एंड ये हमारा S2 है। ठीक है, जो हमारा स्मॉलेस्ट स्क्वायर है उसका जो साइड है दैट इज़ x सेंटीमीटर्स, और जो हमारा बड़ा वाला स्क्वायर है उसका जो साइड है दैट इज़ y सेंटीमीटर्स। अभी हमको दो इक्वेशंस दिए हुए हैं कि दैट x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर इज इक्वल्स टू 74 एंड x स्क्वायर 2x² माइनस y स्क्वायर इज इक्वल्स टू 1। अभी हमको निकालना क्या है, हमको बड़े वाले स्क्वायर का साइड निकालना है, मतलब हमको एक तरीके से y की वैल्यू निकालनी है। सो दिस इज़ द क्वेश्चन फ्रॉम योर साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन, और किसी भी तरीके से चाहे तो आप एलिमिनेशन मेथड, सब्सटीट्यूशन मेथड यूज़ करके आप यहाँ पे x और y की वैल्यू निकालोगे। इस चैप्टर का सबसे ज़्यादा वेटेज आपका वर्ड प्रॉब्लम्स में होगा, तो उसको आप अच्छे से कर लीजिएगा, जितने भी NCERT में आपको दिए गए हैं वर्ड प्रॉब्लम्स वो सारे अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। प्लस जो इसमें आपकी कंडीशंस दी गई हैं, कंसिस्टेंट वाली कंडीशन है, जो आपके नेचर ऑफ सॉल्यूशन वाली कंडीशन है, जो आपके ग्राफिकल जो रिप्रेजेंटेशन होता है उसकी जो कंडीशंस हैं कि कब आपका यूनिक सॉल्यूशन होगा, कब आपका इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन है, कब आपके पेयर्स ऑफ इक्वेशन कंसिस्टेंट होंगे, कब पेयर्स ऑफ इक्वेशन आपके डिपेंडेंट होंगे, ये सारी चीज़ें अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अब इसके बाद इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो दो इक्वेशंस जो हमको गिवन है वो कौन कौन सी हैं, दैट इज़ योर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल्स टू 74 एंड द नेक्स्ट इक्वेशन इज 2x² माइनस वाई स्क्वायर इज इक्वल्स टू 1। अभी आप देख रहे हो कि अगर हम इनको सॉल्व कर रहे हैं तो वी आर जस्ट फ्री टू यूज़ एनी ऑफ द मेथड, चाहे आप सब्सटीट्यूशन यूज़ करो, अगर आपको सब्सटीट्यूशन ईजी लगता है तो आप सब्सटीट्यूशन यूज़ कर लो। मैं यहाँ पे एलिमिनेशन यूज़ करने जा रही हूँ क्योंकि मैंने देखा कि वाई स्क्वायर का न्यूमेरिकल कोफिशियंट यहाँ पे कैसा है, सेम है। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे मल्टीप्लाई करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इससे इसको कैंसिल कर दूंगी। यहाँ पे कितना आ जाएगा, इट विल बी योर 3x² और ये हमारा हो जाएगा 75। अभी यहाँ से आएगा x² इज इक्वल्स टू 75/3, तो x² की वैल्यू आ गई आपकी 25। तो x की वैल्यू आपकी प्लस माइनस 5 होगी, पर आपको पता है कि अगर हम साइड्स की बात कर रहे हैं तो वो नेगेटिव तो नहीं होगा, तो -5 हमारा रिजेक्ट हो जाएगा। तो x की वैल्यू यहाँ से हमारी जो वैलिड वैल्यू है इट विल बी योर 5 सेंटीमीटर्स। पर हमको निकालना क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है बेटा ये क्वेश्चन का कि आप क्वेश्चन को रीड सही से करो। ठीक है, हमको यहाँ पे लार्जर स्क्वायर का लेंथ निकालना था, तो यहाँ पे लार्जर स्क्वायर के साइड का लेंथ हमने क्या लेट कर लिया है, वाई सेंटीमीटर, इट वॉज गिवन इन टू द क्वेश्चन। तो अगर x की वैल्यू 5 है तो आप सब्सटीट्यूशन मेथड करना पड़ेगा। ठीक है, तो x की वैल्यू को हम क्या करते हैं, इन दोनों इक्वेशंस में से किसी एक इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करवा देते हैं। तो यहाँ पे होगा x square
प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल्स टू 74. एक्स की वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास 5 है, तो 5 का स्क्वायर विल बी योर 25. वाई स्क्वायर इज इक्वल्स टू 74. सो वाई स्क्वायर इज इक्वल्स टू 74 माइनस 25. अगर हम फर्स्ट इक्वेशन में इसको सब्सटीट्यूट करवाते हैं तो वाई स्क्वायर इज इक्वल्स टू, दिस विल गिव यू 9 एंड 49. ठीक है, अब वाई स्क्वायर की वैल्यू अगर 49 है तो वाई की वैल्यू विल बी व्हाट, रूट 49. वाई की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस 7. माइनस 7 आप ले नहीं सकते हो क्योंकि वो साइड जो होता है स्क्वायर का वो नेगेटिव नहीं होगा, एक आपका नेचुरल नंबर आपको मिलेगा. तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी यहाँ से, वाई इज इक्वल्स टू 7 सेंटीमीटर्स. इट मीन्स कौन सा ऑप्शन सही हो गया आपका, क्वेश्चन आंसर ऑप्शन नंबर 2 आपका सही है यहाँ पे. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. ये जो क्वेश्चन है आपका ना, कि आपको सम एस एन का वैल्यू दिया हुआ है, फिर वहाँ से कभी कभी आपसे क्या बोलेगा कि एस एन का वैल्यू दिया है, ए पी बना दो. एस एन के वैल्यू को दिया गया है, वहाँ से फर्स्ट टर्म का वैल्यू बताओ. एस एन का वैल्यू दिया गया है, कॉमन डिफरेंस बताओ. तो ये सब चीज़ें बेटा, जितने भी क्वेश्चंस मैंने अभी टाइप्स बताए वो सब एक ही फॉर्मेट पे बेस्ड होते हैं. एस एन और ए एन में अगर आपको रिलेशन पता है ना कि एस एन और ए एन में रिलेशन क्या होता है, तो आपके इस टाइप के सारे क्वेश्चंस ऑलमोस्ट सॉल्व होने वाले हैं. तो अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमको एस एन की वैल्यू इन्होंने दी हुई है 3n स्क्वायर प्लस 4n. ठीक है, और हमको फाइंड आउट क्या करना है, हमको d निकालना है. इसके अलावा इन्होंने हमको कुछ दिया नहीं है. तो कॉमन डिफरेंस हमारा तभी आ पाएगा जब हमको ए पी पता होगा, और ए पी तब आ पाएगा जब हमको ए वन ए टू ए थ्री की वैल्यूज़ पता होंगी. और उसके लिए मतलब हमको जनरली ए एन का वैल्यू पता होना चाहिए. तो व्हाट इज़ द रिलेशन बिटवीन एस एन एंड ए एन, वो हमको सबसे पहले पता होना चाहिए. तो स्टूडेंट सबसे पहले ध्यान रखिए, अगर एस एन में से उसके एक प्रेसिडिंग टर्म सम को माइनस कर देते हैं तो हमको यहाँ पे ए एन मिल जाता है. दिस इज़ द फॉर्मूला विच इज़ योर व्हाट, एस एन माइनस 1 इज इक्वल्स टू ए एन. इस टाइप के क्वेश्चंस में कभी भी अगर आपको सम और ए एन में, एस एन और ए एन में अगर आपको रिलेशन पता करना है, ऑलवेज यू ऑल हैव टू यूज़ दिस फॉर्मूला. ओके, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन है, बट यू पीपल आर इन 10th ग्रेड राइट नाउ, तो ये कैलकुलेशन इतने आप लोग के लिए डिफिकल्ट नहीं होने वाले होंगे. ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग इसको सॉल्व जब करते हैं तो एस एन की वैल्यू तो हमको ऑलरेडी गिवेन है, विच इज़ वॉट, 3n स्क्वायर प्लस 4n. मैम ये एस एन माइनस 1 क्या है? तो देखिए ये आपका बायनोमियल एक्सप्रेशन है क्योंकि दो टर्म्स हमको दिए गए. तो सबसे पहले काम करते हैं, एस एन माइनस 1 की वैल्यू निकाल लेते हैं. ठीक है, अब एस एन माइनस 1 का बेटा मतलब ही देखो, जैसे यहाँ पे n था ना, वैसे ये भी पूरी n की ही वैल्यू है. बस अब n की जगह हमको क्या ले लेना है, n माइनस 1 लेना है. तो जो भी आपको एस एन की वैल्यू दी गई है, जहाँ जहाँ तुमको n दिख रहा है वहाँ पे तुम उसको रिप्लेस कर दो n माइनस 1 से. तो क्या हो जाएगा ये, अगर हम यहाँ पे निकालते हैं, सबसे पहले मेंशन ज़रूर कर दिया करिए कि आप फाइंड आउट क्या कर रहे हो, एस एन माइनस 1 की हम वैल्यू निकाल रहे हैं. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 3n माइनस 1 होल स्क्वायर प्लस 4n माइनस 1. जहाँ जहाँ n था वहाँ वहाँ मैंने n माइनस 1 कर दिया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इस स्टेप में आप लोगों को. इधर लग रहा है हमारा a माइनस बी का होल स्क्वायर. ध्यान रखिएगा 3 का स्क्वायर नहीं करना है, सिर्फ n माइनस 1 का होल स्क्वायर करना है. अभी इसको हम एक्सपैंड करेंगे आइडेंटिटी लगा के, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab. और जब आप ये वाला ब्रैकेट सॉल्व करोगे तो 4n माइनस 4 हो जाएगा. ब्रैकेट यहाँ पे ओपन करते हैं तो 3n स्क्वायर हो गया प्लस 3 हो गया माइनस का 6n प्लस 4n माइनस का 4 हो गया. ठीक है, लाइक टर्म्स का अगर आपने पेयरिंग करा तो यहाँ से आपको मिलेगा 3n स्क्वायर माइनस का 2n माइनस 1. ये हमको वैल्यू बेटा किसकी मिल गई, एस एन माइनस 1 की वैल्यू मिल गई है. ठीक है, दिस इज़ द वैल्यू ऑफ एस एन माइनस 1. अब बस क्या करना है कि इस वैल्यू को उठा के इधर सब्सटीट्यूट करवा दो. ठीक, सबसे पहले एस एन हमको दिया गया है, हमने एस एन माइनस 1 निकाल लिया. ठीक है, अब इसको हम इस फॉर्मूले में रखते हैं तो एस एन की जगह हम क्या रखेंगे, 3n स्क्वायर प्लस 4n जो कि हमको गिवन था. इसके बाद माइनस के बाद अगर आपने ये ब्रैकेट का साइन नहीं लगाया ना तो बहुत गड़बड़ होने वाली है क्योंकि हम साइन चेंज करना अक्सर क्या भूल जाते हैं. तो ये ब्रैकेट लगाना थोड़ा सा ज़रूरी है हमारे लिए. तो यहाँ पे आ जाएगा 3n स्क्वायर माइनस 2n माइनस 1. ब्रैकेट ओपन करते हैं हम, और ये जो वैल्यू है इन दोनों का डिफरेंस, ये sn था हमारा, ये sn माइनस 1 की वैल्यू थी, और इन दोनों का डिफरेंस जो होगा वो an के इक्वल होगा. ठीक, ब्रैकेट ओपन कर दीजिए तो 3n स्क्वायर प्लस 4n माइनस 3n स्क्वायर प्लस 2n प्लस 1 इज इक्वल्स टू an. अभी यहाँ से 3n स्क्वायर क्या हो गया, कैंसिल हो गया,
4n plus 2n क्या हो जाएगा आपका, 6n हो जाएगा plus 1, और ये किसकी वैल्यू मिल गई आपको, an की वैल्यू मिल गई। ठीक है, एक क्वेश्चन ये भी आता है कि ऐसे दिया जाएगा an की वैल्यू कैलकुलेट करो, तो हमने एक स्टेप अभी कर लिया। अब दूसरा क्वेश्चन यहां से समझ लीजिए कि आपको दिया गया है कि an दिया गया है, अब आपको यहां से ap बनाना है, फिर कॉमन डिफरेंस निकालना है, फिर आपको फर्स्ट टर्म की वैल्यू बतानी है। तो उसके लिए क्या करते हैं, जब अगर हमको an गिवन होगा तो an से ap कैसे निकाले, पहले sn से हमने an कर लिया, अब an से ap बनाने के लिए सबसे पहले सिंपली तुमको क्या करना है, कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स लेते जाने हैं, 1, 2, 3, 4 जितने भी टर्म्स आप अपने ap में चाह रहे हो। n की वैल्यू यहाँ पे रख दीजिए 1, तो यहाँ पे a1 की वैल्यू 6 प्लस 1 क्या हो जाएगा, 7 हो जाएगा। जब आपने n की वैल्यू यहाँ पे 2 रखी है तो 6 2 12, 12 प्लस 1 कितना हो गया, 13 हो गया। A3 की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे n की जगह क्या रख दो, 3 रख दो, तो 6 3 18 18 प्लस 1 विल बी अ व्हाट, 19। कितने का डिफरेंस आ रहा है, d इज इक्वल्स टू इज व्हाट, A2 माइनस A1 होता है, और अगर यहाँ पे हमको D2 निकालना है तो A3 माइनस A2 आप कर सकते हो, तो A2 माइनस A1 विल गिव यू व्हाट, 13 माइनस 7 विल गिव यू 6, 19 माइनस 13 ये भी हमको क्या दे रहा है, 6, सेम कॉमन डिफरेंस आ रहा है ना। अगर सेम कॉमन डिफरेंस है मतलब हमारा AP भी सही बना हुआ है, ठीक है, और हमारी वैल्यूज भी सही है। अब इसका मतलब कॉमन डिफरेंस, दोनों का डिफरेंस इज व्हाट, 6, तो ऑप्शन नंबर हमारा 3 सही हो जाएगा यहाँ से। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड इट इज गोइंग टू बी योर 10th क्वेश्चन, इट इज अगेन फ्रॉम द सेम चैप्टर AP। अगर किसी AP में फर्स्ट टर्म की वैल्यू आपको दी गई है 1, अभी देखो an दिया गया हुआ है 20, और आपको sn की वैल्यू दी गई है 399, तो आपको n की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। कभी भी इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे तो समझ जाइएगा कि एलिमिनेशन तो लगना ही लगना होगा, या फिर मतलब सब्सटीट्यूशन करके कहीं का वैल्यू निकाल के किसी में सब्सटीट्यूट करवा के आपको अननोन वेरिएबल का वैल्यू फाइंड आउट करना होगा। ठीक है, तो जो गिवन है पहले उसी से शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे an की वैल्यू क्या होगी, an अगर 20 है तो an का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, a प्लस एन माइनस 1d होता है। ठीक है, ये मेंशन कर लिया हमने, और an की जगह हमने क्या लिख दिया, 20 लिख दिया। अब a प्लस एन माइनस 1d, a की वैल्यू भी तो हमको गिवन है, a की वैल्यू कितनी हो गई 1, और ये आ जाएगा n माइनस 1d। इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा 19 इज इक्वल्स टू nd माइनस d, मतलब nd माइनस d की वैल्यू कितनी मिल गई हमको, 19 मिल गई। एक से हमने वैल्यू निकाल ली इन टर्म्स ऑफ n एंड d, अब हम क्या करते हैं sn का फॉर्मूला लगाते हैं और उसमें कोशिश करेंगे ये वैल्यू हम उधर सब्सटीट्यूट कर पाए। तो स्टूडेंट्स, sn का फॉर्मूला क्या होता है, नंबर ऑफ टर्म्स तो गिवन नहीं है, तो इधर भी n के टर्म्स में इक्वेशन बनेगी, n अपॉन 2 2a प्लस n माइनस 1d। ठीक है, वैल्यूज रखते हैं, इधर कितना आ जाएगा ये 399, n अपॉन 2 ऐसे ही रहेगा, a की जगह हमने रखा 1, और इसको जब आपने ओपन किया तो क्या आ गया, nd माइनस d। देखो कोई टर्म सिमिलर दिख रहा है, nd माइनस d इधर भी है, nd माइनस d इधर भी है, तो इसकी वैल्यू उठा के इधर हम सब्सटीट्यूट करवा सकते हैं। ठीक है, तो nd माइनस d की जगह हम क्या लिख सकते हैं, इट विल बी ऑर व्हाट, nd माइनस d की जगह हम 19 सब्सटीट्यूट लिख सकते हैं, तो हमने 19 को इधर सब्सटीट्यूट करवा दिया। ठीक है, ये इधर जाके क्रॉस मल्टीप्लाई अगर हो जाता है तो ये आ जाएगा 798। ठीक है, और इधर आपका क्या आ जाएगा, ये n, और इधर आ गया आपका 21। ठीक है, इसको आप सिंपली रिड्यूस कर लीजिए, अगर हम इसको 3 से कट करते हैं तो 7 जा, और यहाँ पे आ जाएगा आपका ये 266, 7 से कट कर लीजिए तो 38। तो n की वैल्यू आपको कितनी मिल गई है, 38, मतलब एक ऐसा AP जिसमें an की वैल्यू कितनी दी गई है, 20 दी गई है, और sn की वैल्यू अगर आपको 399 दी गई है तो उसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने होने वाले हैं आपके, इट इज़ गोइंग टू बी देयर 38। इट मीन्स विच ऑप्शन इज करेक्ट, ऑप्शन 3rd इज करेक्ट। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम योर सर्कल चैप्टर, और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रूविंग भी है, और पिछले बार भी ऐसा MCQ हमको देखने को मिला था जिसमें टैंजेंट्स के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनता है। तो स्टूडेंट्स, कभी भी अगर टैंजेंट्स के बीच में 90 डिग्री का एंगल बने ना, तो समझ जाना वो जो फिगर आपको ऑब्टेन हो रहा होगा वो एक स्क्वायर होगा, पर उसके लिए कंडीशन ये है कि आपको पहले कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, इसमें कहीं आपको स्क्वायर नहीं दिख रहा होगा। तो आप अगर क्या करते हैं, यहाँ पे हम कंस्ट्रक्शन करते हैं, तो इस तरीके से आप इसको ज्वाइन कर दो,
ज्वाइन करने के बाद ये जो है आपका, आपने इसको इससे ज्वाइन कर दिया, तो अब ये आप देख रहे हो ना, एक क्वाड्रिलैटरल बन रहा है, एक क्वाड्रिलैटरल है। और आपको पता है कि रेडियस जो होता है वो टैंजेंट के साथ 90 डिग्री बनाता है, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि इन दोनों एंगल्स का जो सम होता है वो एक तरीके से वो एक दूसरे के क्या होते हैं, सप्लीमेंट्री होते हैं। तो अगर ये आपका 90-90 है तो ये भी क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा, ठीक है। सारे एंगल्स 90 डिग्री के हो गए, बट अगर सारे एंगल्स 90 डिग्री के, तो ये क्वाड्रिलैटरल आपका रेक्टेंगल भी हो सकता है और स्क्वायर भी हो सकता है। स्क्वायर ही कैसे होगा, अगर आप इसमें क्या करते हो, एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर देते हो और इन दोनों ट्रायंगल्स को अगर आप कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करवा दोगे, तो दिस विल इक्वल्स टू दिस। प्रॉपर्टी है टेंजेंट की, रेडियस आपस में इक्वल हो गए, ये कॉमन हो गए, ऐसे ऐसे कॉन्ग्रुएंसी से कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो सीपीसीटी से आप बोल सकते हो कि ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा और ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। जब ये दोनों ही 90 डिग्रीज के हैं तो 45-45 डिग्री में डिवाइड करेंगे, मतलब ये 45 और ये भी 45। अगर ये 45 हो गया तो आइसोसेल्स प्रॉपर्टी से हम बोल सकते हैं कि इनके एडजेसेंट साइड्स भी इक्वल हो जाएंगे। जब एडजेसेंट साइड्स भी इक्वल हो गए, मतलब सारे साइड्स इक्वल हो गए, तो कौन सा फिगर हो गया, ये स्क्वायर हो गया। तो बेटा बोलना बस इतना है मुझे कि अगर टेंजेंट्स के बीच में 90 डिग्री बन रहा है तो वो जो क्वाड्रिलैटरल होगा वो हमेशा क्या होगा, स्क्वायर होगा। और स्क्वायर है तो सारी साइड्स इक्वल होंगी, सारी साइड्स इक्वल होंगी, तो तुरंत जैसे ही आपने देखा कि टेंजेंट का लेंथ कितना दिया हुआ है, 5, तो रेडियस भी क्या हो जाएगा, 5। इतना टाइम इसमें नहीं देना है पेपर में आपको, आपको डायरेक्टली देखना है टैंजेंट के बीच में 90 डिग्री है, एक वैल्यू अगर 5 है तो सारी साइड्स क्या हो जाएंगी, 5 सेंटीमीटर की हो जाएंगी। नेक्स्ट, इन क्वेश्चन नंबर 12, एंगल एओबी इज गिवन टू यू 125 डिग्री, आपको सीओडी की वैल्यू निकालनी है। ये क्वेश्चन मैंने इस वजह से यहाँ पे और भी लिया है क्योंकि इस पे बेस्ड एग्जैक्ट प्रूविंग आपके एनसीईआरटी में गिवन है, ठीक है। एनसीईआरटी में अब उसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करके इसको 8 सेगमेंट्स में डिवाइड करना है। डिवाइड करने के बाद आपको दो दो एंगल्स के क्या बनाने हैं, पैर बनाने हैं। उसके बाद आप क्या करोगे, ऑपोजिट साइड्स वाले एंगल्स को आपको लोगे, तो ओवरऑल हमको ये पता है कि ये जो ऑपोजिट साइड्स हैं इस क्वाड्रिलैटरल की, वो सेंटर पे सप्लीमेंट्री एंगल्स अटेंड करती हैं, ठीक है। मतलब ए बी और सी डी ये दोनों 180 डिग्री का एंगल बनाएंगे सेंटर पे, और AD और BC भी सेंटर पे 180 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो यहाँ पे अगर ये एंगल 125 डिग्री का है तो ये वाला एंगल आपका कितने डिग्री का हो जाएगा, ये आपका हो नहीं सकता है, ठीक है। तो ये भी नहीं होगा, तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 55। मतलब ये वो क्वेश्चंस हैं जिस पे आपको बस क्वेश्चन सही से रीड करना है, आपको बस ये देखना है कि हमसे पूछ क्या रहा है, कि हमको फाइंड आउट क्या करना है। और डायरेक्टली आपको बस ये 125, ये 55, क्योंकि ऑपोजिट साइड्स जो है वो सेंटर पे सप्लीमेंट्री एंगल बनाती हैं, तो वहाँ से इस रीज़न को मेंशन करना पड़ेगा। एक चीज़ मैं स्टूडेंट्स बोलना चाहूँगी कि आप पेपर में जो भी करके आ रहे हो, अगर आप क्वेश्चन, आपको बाई चांस किसी क्वेश्चन का सॉल्यूशन नहीं पता है, पर उसमें आप सबसे पहले गिवन कुछ नहीं भी पता है, तब भी आपको इतना करके आना है कि आपको गिवन मेंशन करना है। अगर आपका एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है जिसमें आपकी सॉल्विंग है, तो आपको उसमें टू फाइंड लिखना है, टू फाइंड के बाद आप थर्ड पॉइंट दोगे सॉल्यूशन। मतलब ये तीन स्टेप्स आपको सारे क्वेश्चंस में करने हैं, चाहे वो आपका प्रूविंग हो, चाहे वो आपका कोई एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन हो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में भी अगर इसका प्रूविंग आएगा, तो सबसे पहले आपको इसमें गिवन लिखना पड़ेगा। प्रूफ में आपको ये लिखना पड़ेगा कि दैट यू वांट्स टू प्रूव कि ए ओ बी प्लस सी ओ डी का सम 180 है, उसके बाद फिर आपका प्रूफ स्टार्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे 125 प्लस 55 विल गिव यू 180 डिग्री, तो ऑप्शन 4 इज योर करेक्ट वन। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ पी क्यू आर इज अ टैंजेंट टू अ सर्कल एट क्यू, पी क्यू आर इज अ टैंजेंट एट क्यू हु सेंटर इज ओ, ए बी इज अ कॉर्ड पैरेलल टू पी आर, ए बी एक कॉर्ड है जो पी आर के क्या है, पैरेलल है, और बी क्यू आर की वैल्यू कितनी दी हुई है, 70 डिग्रीज दी हुई है, तो ए क्यू बी की वैल्यू क्या होगी। तो बेटा आपको पता है कि अगर ये रेडियस है तो ये रेडियस जो है वो टैंजेंट के साथ पूरा 90 डिग्री बनाती है, ठीक है। कितना डिग्री बनाएगी, 90 डिग्री बनाएगी। अगर 90 डिग्री बनाएगी तो ये 70 ऑलरेडी है, तो ये वाला एंगल हमारा 20 डिग्रीज का हो जाएगा, ठीक है। ये वाला एंगल हमारा 20 डिग्रीज का हो गया, ये तो हमने डायरेक्टली रेडियस और टैंजेंट के बीच में जो रिलेशन होता है उसके थ्रू हमने इसको कर लिया, पर हमको अभी निकालना है ए क्यू बी। तो स्टूडेंट्स अगर हम यहाँ पे देखें, इन दिस ट्राइंगल, अगर इन दोनों को अगर हम कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करवा दें, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करवा देंगे, तो फिर सी पी सी टी से ये वाला एंगल जो होगा वो इस वाले एंगल के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे हो जाएगा, आपको पता है दैट दिस इज द कॉर्ड और ये आपका एक रेडियस है, ठीक है।
ये आपका क्या है, एक रेडियस है, तो ये इसको क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा, ठीक है, ये बाइसेक्ट करेगा प्लस परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करेगा, क्योंकि किसी भी सर्कल का जो रेडियस होता है वो क्वाड को क्या करता है, परपेंडिकुलरली बाइसेक करता है, बाइसेक भी करता है एज वेल एज 90 डिग्री पे बाइसेक करता है। तो दो चीज़ें तो यहीं से ही मिल गई, और आपका इधर ये वाला जो लाइन सेगमेंट है इट इज़ कॉमन इन बोथ द ट्राइंगल्स, तो ये दोनों ट्राइंगल आपके क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। जब ये कॉन्ग्रुएंट हो गए तो कौन सी कॉन्ग्रुएंसी लग रही है हमारी, एस ए एस लगेगी, ठीक है, बिकॉज इंक्लूडेड एंगल इज दिस, ये साइड कॉमन है और ये वाली साइड ले रहे हैं, तो एस ए एस कॉन्ग्रुएंसी से ये दोनों ट्राइंगल हमारे हो गए कॉन्ग्रुएंट। जब ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो अगर ये 20 डिग्रीज का है तो सीपीसीटी से आप बोल सकते हो कि मैम ये भी 20 डिग्रीज का होगा, ठीक है। तो 20 प्लस 20 ए क्यू बी इज द सम ऑफ, ए क्यू बी इज द सम ऑफ विच टू एंगल्स, ए क्यू बी इज द सम ऑफ दिस, अगर इसको हम लेट कर लेते हैं यहाँ पे एम, तो ए क्यू एम प्लस बी क्यू एम का सम है आपका ए क्यू बी, तो यहां से 20 प्लस 20 आपको कितना मिल जाएगा, 40 डिग्रीज मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले रेडियस और टेंजेंट वाला प्रॉपर्टी लगा, जिसमें कि ये पूरा 90 डिग्री होता है, 70 प्लस 20 विल गिव यू 90, इन दोनों ट्राइंगल्स को हमने क्या कर दिया, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया, तो सीपीसीटी से ये दोनों वैल्यूज भी क्या हो जाएंगी, हमारी सेम हो जाएंगी। ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई एम जस्ट प्रोसीडिंग फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, द रेशियो ऑफ लेंथ ऑफ अ पोल एंड इट्स शेडो इज 1:√3, द एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ द सन। सो दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम योर हाइट एंड डिस्टेंस। सबसे पहले हाइट एंड डिस्टेंस में स्टूडेंट्स आपको फिगर बनाने आने चाहिए, ठीक है, कि कैसे एंगल ऑफ एलिवेशन को बनाए, कैसे डिप्रेशन वाला एंगल डिनोट करे, ठीक है। और जितने क्वेश्चंस आपके एनसीईआरटी में दिए हुए हैं शुरुआत आप वहाँ से कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये चैप्टर अच्छे वेटेज का भी है और क्वेश्चंस भी इससे आना बिल्कुल कन्फर्म है। अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें, ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है जिसमें हमको रेशियो गिवन है और हमको एंगल्स निकालने हैं। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में एंगल्स गिवन होते हैं और हमको लेंथ निकालनी होती है, कभी हाइट निकालनी होती है। तो इस क्वेश्चन में बोला गया है कि आपके पास एक पोल है, तो आपके पास अगर यहां पे एक पोल दिया गया है, उसका शेडो आपका ग्राउंड पे ऐसे लाई करेगा, उसके बाद अगर ये लाई करेगा तो आपको पता है कि पूरा ट्रिग्नोमेट्री जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल का ही एप्लीकेशन है, तो इसको बनाना तो हमारे लिए मैंडेटरी है। तो एक तरीके से ये हमारा क्या हो गया, पोल हो गया, और ये हो गई हमारे उस पोल की रिस्पेक्टिव शेडो, ठीक। यहाँ पे हो गए हमारे इनके जो ये सूर्य महाराज जी है ना, यहाँ पे इनकी वजह से हमारा क्या हो गया, शेडो यहाँ पे बना, तो इनको बनाना ज़रूरी था। अब पोल और शेडो के बीच में जो रेशियो आ रहा है वो कितना आ रहा है, 1:√3 का रेशियो आ रहा है, तो इट मींस पोल से शेडो का रेशियो। तो पोल की अगर हाइट को हम एच लेट कर लें और अगर शेडो की हम वैल्यू को एक्स लेट कर लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, एच बाय एक्स का रेशियो जो दिया गया है वो 1:√3 दिया गया हमको, ठीक है। और एच बाय एक्स हमारा, एच बाय एक्स अगर इस रेफरेंस में हम ले रहे हैं इसको, ठीक है, तो अगर इस क्योंकि एलिवेशन है, नीचे से ऊपर की तरफ देख रहा है, तो नीचे से ऊपर की तरफ देखेगा तो एलिवेशन होगा आपका, तो ये एंगल क्या हमने एज अ थीटा लेट कर लिया, तो इस एंगल के रेफरेंस में ये हमारा परपेंडिकुलर है और ये हमारा बेस है। अगर ये परपेंडिकुलर और ये बेस है तो कौन सा फंक्शन होता है, P upon B इज अ व्हाट, टैन थीटा। तो अगर P upon B टैन थीटा होता है तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि H upon X की जगह tan theta 1:√3 आ जाएगा। अब tan theta तो tan के फंक्शन में 1:√3 आता है, यस मैम आता है, कितने डिग्रीज पे आता है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं tan theta इज इक्वल्स टू tan 30 डिग्रीज पे आता है, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई, 30 डिग्रीज, मतलब एलिवेशन कितने डिग्रीज का हो रहा है, 30 डिग्रीज। जब ये ऐसा बेस है, इसको जब क्या करेंगे, 30 डिग्री के इंक्लिनेशन पे हम एलिवेट करवाएंगे, तब जाके हमारा पोल और शेडो का रेशियो कितना बनेगा, 1:√3 बनेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, द प्रोबेबिलिटी दैट अ नॉन लीप ईयर सेलेक्टेड एट रेंडम विल कंटेन 53 संडेज। स्टूडेंट्स इसमें कन्फ्यूजन थोड़ा कभी कभी हो जाता है रीडिंग में, तो आप ऐसे क्वेश्चंस को बहुत आराम से रीड करिएगा कि लीप ईयर की बात कर रहा है कि नॉन लीप ईयर की बात कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो इन्होंने ईयर मेंशन किया हुआ है वो नॉन लीप ईयर मेंशन किया हुआ है। नॉन लीप ईयर का मतलब हो गया उसमें नॉर्मल हमारे कितने दिन होंगे, 365 डेज होंगे, ठीक है। बट अगर हम एक तरफ लीप ईयर की बात कर लेते हैं
तो लीप ईयर में हमारे कितने हो जाते हैं, 366 डेज हो जाते हैं। ठीक, अगर 365 डेज की बात करते हैं तो 365 डेज का मतलब हो गया कि 52 वीक्स होते हैं हमारे, और 52 वीक्स का मतलब हो गया 364 डेज। और अगर लीप ईयर की बात करें तो 366 डेज यहाँ पे आपको ऐसे डायरेक्टली दिए गए, 364 डेज यहाँ पे आपके आ गए, 52 वीक्स में हमारे 364 डेज कवर हो गए। अब हमारे पास कितना दिन बच रहा, इकलौता एक दिन बच रहा बेचारा वो। अब वो एक दिन प्रोबेबिलिटी है, संभावना है किसी चीज़ के होने की, तो वो कोई भी दिन हो सकता है। वो आपका सैम्पल स्पेस अगर इसका बनाते हैं हम, तो वो आपका संडे भी हो सकता है, मंडे हो सकता है, वो ट्यूसडे हो सकता है, वेंसडे हो सकता है, थर्सडे हो सकता है, फ्राइडे भी हो सकता है, इवन सैटरडे भी हो सकता है। 52 वीक्स तो हमारे पूरे पूरे कवर हो गए, पर जो एक दिन बच रहा है वो हमारा क्या हो सकता है, इन पूरे 7 दिनों में से कोई भी एक दिन हो सकता है। ठीक है, तो हमारे पास टोटल कितने डेज हो गए, 7, और संडे के आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, 52 वीक्स का मतलब 52 संडेज चले गए, तो 53 संडे, मतलब इन 7 दिन में से एक दिन तो ऐसी प्रोबेबिलिटी है ना हमारी कि वो संडे हो सकता है। तो इसके हिसाब से हमारा नॉन लीप ईयर में जो प्रोबेबिलिटी होती है 53 संडेज की, वो क्या होती है, 1/7 होती है। पर अगर हम यहाँ लीप ईयर की बात करें तो बेटा लीप ईयर में हमारे कितने दिन एक्स्ट्रा हो जाते हैं, 364 डेज तो हमारे 52 वीक्स में पूरे पूरे चले गए। ठीक है, अब हमारे पास क्या बच जाते हैं, 2 दिन बचते हैं। अब वो 2 दिन हमारे कौन कौन से हो सकते हैं, वो हमारा संडे मंडे, अगर आप इसका सैम्पल स्पेस बनाओगे तो संडे मंडे हो सकता है, मंडे ट्यूसडे हो सकता है, ट्यूसडे वेंसडे भी हो सकता है, वेंसडे थर्सडे हो सकता है, थर्सडे फ्राइडे हो सकता है, और फ्राइडे सैटरडे भी हो सकता है। ठीक है, ये प्रोबेबिलिटीज़ है। तो हमारे टोटल कितने दिन बने, 7 डेज, और 7 डेज में से यहाँ पे संडे आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, एक संडे हमारा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पे एक और दिन हमारा क्या आ जाएगा, संडे, सैटरडे एंड संडे। ठीक है, तो यहाँ पे एक संडे इधर आया और यहाँ पे आप देख रहे हो एक संडे आपका इधर आ रहा है, तो 2 संडेज आ रहे हैं। तो जब आपका लीप ईयर होगा तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाता है, 2/7 होता है। ठीक है, किस केस के लिए, लीप ईयर के लिए। पर अगर आपका नॉन लीप ईयर है तो फिर आपका 1/7। ऐसे समझो कि लीप ईयर में आपका क्या होता है, 2 दिन एक्स्ट्रा होते हैं, तो 2/7 इज़ द प्रोबेबिलिटी। और नॉन लीप ईयर में ओनली 1 डे इज एक्स्ट्रा, क्योंकि 52 वीक्स हमारे पूरे कवर हो जाते हैं, उसके बाद एक दिन एक्स्ट्रा होता है, तो उसका जो प्रोबेबिलिटी होता है वो आपका 1/7 होता है। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ पीए डिनोट्स द प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट ए, देन आपको इसमें से बताना है कौन सा ऑप्शन ठीक होगा। तो ऑब्वियस सी बात है हमारा ये वाला ऑप्शन ठीक होगा, क्योंकि हमको पता है कि कोई भी जो किसी भी काम के होने की जो संभावना होती है, जो प्रोबेबिलिटी होती है, वो या तो इम्पॉसिबल इवेंट होता है जिसका प्रोबेबिलिटी ज़ीरो होता है, या तो वो एक श्योर इवेंट होता है जो किसी ना किसी तरीके से होना ही होता है। ठीक है, तो फिर प्रोबेबिलिटी किसी इवेंट का कहाँ से कहाँ तक लाई करता है, 0 से 1 के बीच में लाई करेगा। ठीक है, प्रोबेबिलिटी किसी इवेंट का नेगेटिव नहीं हो सकता है, 1 से एक्सीड नहीं करना चाहिए, मतलब अगर इससे छोटी वैल्यू लोगे तो वो नेगेटिव जाएगा, इससे बड़ी वैल्यू लोगे तो 1.2, 2.1, ये सारी वैल्यूज अगर इससे एक्सीड करिए तो वो सारे ऑप्शंस आपके गलत हो जाएंगे। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी सिर्फ किसके किसके बीच में लाई करेगा, 0 से लेके 1 के बीच में लाई करेगा। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग कांट बी, सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छे से रीड करिए, कैन नॉट बी द प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट, इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो किसी इवेंट का प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकता है। अगर प्रोबेबिलिटी नहीं होगा, इट मीन्स 2/3 की वैल्यू जो है, अगर इसका आप डेसिमल वैल्यू निकालोगे तो डेसिमल वैल्यू कितना आएगा, 0.666। ठीक है, इट्स नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। और इसकी बात करते हैं तो 15% का मतलब हो गया 15/100, विच इज़ योर व्हाट, 0.15, और ये 0.7 दिया गया। ठीक है, तो ये तीनों ही जो एक्सप्रेशंस हैं, जो तीनों ही आंसर्स, जो ऑप्शंस हैं आपके, वो 0 और 1 के बीच में लाई कर रहे हैं। नियर अबाउट ये कितना लिखा हुआ है, ये 0.7 है, ये आपका 0.15 है, ये आपका 0.7 है। तो प्रोबेबिलिटी हो कौन सा नहीं सकता, अभी बताया था कि 0 से छोटे नंबर्स प्रोबेबिलिटी की रेंज में नहीं आते हैं, तो नेगेटिव नंबर्स नहीं आएंगे, और 1 से बड़े नंबर्स भी नहीं आएंगे, तो आपका ऑप्शन कौन सा ठीक हो जाएगा, ऑप्शन 2, बिकॉज ये नेगेटिव है तो ये प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती। बाकी सारे वैल्यूज हमारे 0 से 1 के बीच में लाई कर रहे हैं, तो फिर वो ऑप्शंस आपके सही होंगे।
Now question number 18. The perpendicular bisector of the line segment joining the points this and this cuts the y-axis. बेटा अगर y-axis को कट कर रहा है, it means वहाँ पे आपका क्या है? x-axis 0 है, ठीक है? वहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? x-axis 0 हो जाएगा. जब x-axis 0 होगा, तो उसके coordinates आप कैसे बनाओगे? यहाँ पे आप लिखोगे a, इधर आपका आ गया b. a के coordinates हमको क्या दिए गए हैं? 1, 5 और b के coordinates हमको दिए गए हैं 4, 6, ठीक है? किस एक्सिस को कट कर रहा है? y एक्सिस को कट कर रहा है, मतलब x एक्सिस वहाँ पे हमारा जीरो हो जाएगा. जब x एक्सिस जीरो हो गया तो 0, हम लिखेंगे यहाँ पे y, ठीक है? अब हमें क्या निकालना है इसमें, कि इसका कोऑर्डिनेट निकालना है, कि ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है ना, जो इस लाइन सेगमेंट को कट कर रहा है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, वो किस पॉइंट पे एग्जैक्टली कट करेगा, वो हमको फाइंड करना है. और वो तभी आ पाएगा जब हमारे पास क्या होगी? y की वैल्यू होगी. तो बेटा अगर ये इसको परपेंडिकुलरली कर रहा है, बाइसेक्ट, बाइसेक्ट का मतलब हुआ अगर इस पॉइंट को हम P लेट कर ले रहे हैं, तो इतना पार्ट जो है वो इतने पार्ट के बराबर है, ठीक है? तो मतलब इतना डिस्टेंस जो हम लेंगे वो इस डिस्टेंस के बराबर ले रहे हैं, बिकॉज देयर इज अ वर्ड यूज्ड, बाइसेक्टर, ठीक है? अगर ये डिस्टेंस इसके बराबर है, तो मतलब AP का डिस्टेंस इज इक्वल्स टू PB का डिस्टेंस, ठीक, बाई यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला. तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं? दैट ए पी इज इक्वल्स टू पी बी. और आपको पता है कि अभी जब आप इसमें डिस्टेंस फॉर्मूला यूज़ करोगे, तो आपको रूट का साइन लगाना पड़ेगा, और फाइनल स्टेप में रूट को हटाने के लिए आपको स्क्वायरिंग करना पड़ेगा. तो एक काम हम ये कर लेते हैं, हम स्टार्टिंग में ही क्या कर ले रहे हैं? दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दे रहे हैं. तो हमारा रूट क्या हो जाएगा? इधर से एलिमिनेट हो जाएगा. अब ए पी का अगर आप डिस्टेंस निकालोगे, तो फॉर्मूला क्या होता है? रिवाइज कर लीजिए, ठीक है? किसी भी पॉइंट, दो पॉइंट्स के या दो कोऑर्डिनेट्स के बीच का डिस्टेंस निकालना होगा, तो क्या आएगा? x2 माइनस x1 का होल स्क्वायर प्लस y2 माइनस y1 का होल स्क्वायर, ठीक है? इसमें आपका डिस्टेंस फॉर्मूला ये हो गया. सेक्शन फॉर्मूला देख लीजिएगा, ठीक है? सेक्शन फॉर्मूले में क्या होगा? अगर x कोऑर्डिनेट दिया गया है, तो ये हो जाता है आपका mx2 प्लस आपका आएगा nx1 अपॉन में m प्लस n. ये पूरा x कोऑर्डिनेट के टर्म्स में है. और अगर y कोऑर्डिनेट की बात करें, तो ny2 प्लस ny1 अपॉन में आ जाएगा my2 प्लस ny1 अपॉन में m प्लस n. ये हो गया तुम्हारा सेक्शन फॉर्मूला. पर अगर कोई रेशियो किसी लाइन सेगमेंट को इक्वल रेशियोज़ में डिवाइड करता है, इक्वल रेशियोज़ का मतलब वो पॉइंट उस पूरी लाइन सेगमेंट का मिड पॉइंट होगा, तो यहाँ से मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला आपका क्या हो जाता है? क्योंकि रेशियो वहाँ पे क्या हो जाते हैं? 1:1 हो जाएंगे. तो x कोऑर्डिनेट की वैल्यू वहाँ से आ जाती है x1 प्लस x2 अपॉन 2, और y कोऑर्डिनेट की वैल्यू आ जाती है y1 प्लस y2 अपॉन 2, ठीक है? तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से हम इसका डिस्टेंस फॉर्मूला यूज़ कर लेते हैं. तो डिस्टेंस फॉर्मूला अगर यहाँ पे लगाओगे आप, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, अगर इसमें हम डिस्टेंस फॉर्मूला यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा AP. अगर AP ले रहे हो आप, तो ये आ जाएगा 1-0 का होल स्क्वायर, और फिर इधर आ जाएगा तुम्हारा 5-y का होल स्क्वायर. अगर PB की बात करें, तो ये आ जाएगा 4-0 का होल स्क्वायर, और यहाँ से आ जाएगा 6-y का होल स्क्वायर, ठीक है? अब इसके बाद यहाँ पे 1 का स्क्वायर इज योर 1. यहाँ पे आपको आइडेंटिटी यूज़ करनी पड़ेगी. a माइनस बी होल स्क्वायर विल गिव यू व्हाट? a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab. तो सॉल्व करिए, ये आ गया आपका 25 प्लस y स्क्वायर माइनस 10y. हेयर इट विल बी योर व्हाट? 16. इट इज़ योर 36 प्लस y स्क्वायर माइनस का 12y. अभी देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है. वाई स्क्वायर से आपका वाई स्क्वायर क्या हो गया? कैंसिल हो गया. इधर आपके पास आ गया 26 माइनस का 10y, और इधर आपके पास आ गया 52 माइनस का 12y, ठीक है? तो इधर आ जाएगा आपका 26 माइनस 52 माइनस 12y प्लस 10y, ओके? तो व्हेन यू विल सॉल्व इट, यू आर जस्ट गोइंग टू गेट हेयर, देयर यू आर जस्ट गोइंग टू गेट माइनस का 2y, और इधर आपका आ जाएगा 26, ठीक है? हम लोग क्या एक काम करते हैं, वो भी माइनस का आएगा, इधर भी आपका ये, तो माइनस से माइनस आपका क्या हो गया? कैंसिल. तो y की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी? इधर y इज इक्वल्स टू 13 आ जाएगा. तो y इज इक्वल्स टू 13 मतलब p का कोऑर्डिनेट क्या बन गया? 0, 13. तो 0, 13 इज योर व्हाट? फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है? तो कभी भी अगर आपको बोला गया है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो बाइसेक्टर से दोनों डिस्टेंस क्या हो जाएंगे? इक्वल हो जाएंगे.
ठीक है, तो आपको क्या करना है, डिस्टेंस को इक्वली डिवाइड करके जितने भी आपके कोऑर्डिनेट्स वहाँ पे दिए गए हैं, ए पी और पी बी का डिस्टेंस इक्वल कर दो, स्क्वायरिंग पहले ही कर दो क्योंकि रूट आपको बाद में अल्टीमेटली हटाना ही पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ से ये आ जाएगा, ट्रांसपोजिंग करोगे, आइडेंटिटी सही से लगाइएगा, बेसिकली बच्चे यहाँ पे ही गलती करते हैं ए माइनस बी या ए प्लस बी का होल स्क्वायर ऑपरेट करने में, ठीक है। सो दिस इज द क्वेश्चन ओनली विच वॉज रिलेटेड टू योर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। नाउ द नेक्स्ट वन इज, इफ द पॉइंट पी 2,1 लाइज ऑन द लाइन ज्वाइनिंग, अगेन द सेम क्वेश्चन इज देयर, पर अब यहाँ पे हमको रेशियो निकालना पड़ेगा क्योंकि ये पूछा गया है कि ए पी और ए बी में क्या रिलेशन है, वो दोनों एक दूसरे के हाफ है, वन थर्ड है या फिर इक्वल होंगे, तो वो तभी हम कंपेयर कर पाएंगे जब हमको इन दोनों, इन तीनों लाइन सेगमेंट्स के बीच का एक रेशियो पर्टिकुलर पता होगा। तो सबसे पहले ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे, ए इज द पॉइंट एंड हियर बी इज द पॉइंट, ए के कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं 4,2 और बी के कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं हमको 8,4, ठीक है। पी एक पॉइंट है जो इसी लाइन पे कहीं लाए कर रहा है, उसका पोजीशन हमको नहीं पता है, उसका पोजीशन अगर पता चल जाएगा तो हम आराम से उसका रेशियो भी निकाल लेंगे। तो सबसे पहले अभी हम एक काम करते हैं, रेशियो पता नहीं है तो लेट कर लेते हैं, लेट कर ले रहे हैं कि ये जो पॉइंट है वो इस लाइन सेगमेंट को के इज टू वन के रेशियो में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। इट इज डिवाइडिंग दिस लाइन सेगमेंट इन द रेशियो के इज टू वन, इज इट क्लियर टू एवरी वन, क्योंकि ये भी एक टाइप का क्वेश्चन है आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, जहां पे क्या होता है आपको कोऑर्डिनेट्स गिवन होते हैं बट आपको रेशियो निकालना होता है, तो रेशियो के लिए आपको इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ेगा। के इज टू वन अगर हमने लेट कर लिया तो यहां से आपको सबसे पहले k की वैल्यू निकालनी है, और k कौन सा एक्स कोऑर्डिनेट डिनोट कर रहा है आपका, कौन सा पॉइंट डिनोट कर रहा है, एक्सिस डिनोट कर रहा है, एक्स एक्सिस डिनोट कर रहा है। तो यहाँ पे हम लोग x इज इक्वल्स टू सेक्शन फार्मूला लगाएंगे फिर से, तो क्या आ जाएगा, इट विल बी और व्हाट, एम एक्स टू प्लस एन एक्स वन अपॉन में आएगा आपका m प्लस एन, ठीक है। ये हो गया, वैल्यूज रख दो, ठीक है। ये क्या होता है हमारा, ये होता है x और y का वैल्यू, रेशियो जो होते हैं वो k इज टू वन के टर्म्स में दिए गए होते हैं, ये हमारा होता है x1, ये होता है y1, एंड दिस इज योर x2 एंड दिस इज योर y2, ठीक है। वैल्यूज रखते हैं, x की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी 2 और m की वैल्यू क्या हो जाएगी k, x2 कितना दिया हुआ है 8 दिया हुआ है, n की वैल्यू इज 1, x1 की वैल्यू इज 4 और m प्लस एन आपका क्या आ जाएगा k प्लस 1। बेटा सब्सटीट्यूशन सही से करिएगा क्योंकि क्या होता है ना, वैल्यूज़ तो सब पता होती है पर कहीं x1 की जगह x2 और x2 की जगह x1 आ जाता है तो उससे वैल्यूज़ आपकी आंसर जो फाइनल होगा वो गलत हो जाएगा। इसको सॉल्व करते हैं तो 2 इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा 8k प्लस 4 अपॉन में k प्लस 1, ट्रांसपोजिंग करवा दीजिए तो 2k प्लस 2 इज इक्वल्स टू 8k प्लस 4, इधर हो जाएगा ये 2k माइनस 8k इज इक्वल्स टू 2, तो माइनस 6k इज इक्वल्स टू 2, तो k की वैल्यू आ गई माइनस का 1/3, तो k की वैल्यू माइनस का 1/3, अभी आज तक तो कभी ऐसा नहीं देखा कि k की वैल्यू माइनस का 1/3 आ रही होगी, तो बेटा ये सही है, ठीक है। अगर नेगेटिव वैल्यू आ रही है इसका मतलब ये नहीं है कि आपका आंसर गलत है, नेगेटिव वैल्यू आ रही है इट मींस ये जो पॉइंट है वो इस लाइन सेगमेंट को इंटरनली ना डिवाइड करके एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो जब एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है इट मींस यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि ए पी जो होगा, ए पी जो होगा वो ए बी का क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। Is that clear to everyone? कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ द पेरीमीटर एंड एरिया ऑफ द सर्कल आर न्यूमेरिकली इक्वल देन द रेडियस ऑफ सर्कल इज, तो सर्कल का अगर पेरीमीटर मतलब उसका सर्कमफ्रेंस और उसका एरिया अगर हमको इक्वल दिया गया है तो हमको रेडियस निकालना है। तो पेरीमीटर क्या होता है सर्कल का, इट इज वॉट 2πr, एंड एरिया क्या होता है आपका पाई आर स्क्वायर, इन दोनों को इक्वली बोला गया है कि दे आर इक्वल टू ईच अदर, पाई से पाई क्या हो गया कैंसिल, आर से आर एक कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे हमारे पास क्या बच रहा है 2 इज इक्वल्स टू आर, तो रेडियस की वैल्यू क्या आ गई 2 यूनिट्स, ऑप्शन फर्स्ट इज करेक्ट। ओके, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज,
दिस वन द एरिया ऑफ द सेगमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एरियाज रिलेटेड टू सर्कल में जहाँ पे आपको फॉर्मूले सारे तैयार होने चाहिए, माइनर सेगमेंट, मेजर सेगमेंट, ठीक है, माइनर सेक्टर, मेजर सेक्टर, सबका फॉर्मूला बिल्कुल बाय हार्ट आप लोग को होना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ बात करूँ, तो अगर माइनर सेक्टर की बात करें हम, तो माइनर सेक्टर कौन सा रीजन है बेटा, ये वाला रीजन है जो हमारा AOPB, ठीक है, ये है। तो इसके लिए अगर माइनर सेक्टर का एरिया निकालना होता है, वो क्या होता है हमारा, थीटा अपॉन 360 इंटू पाई आर स्क्वायर। थीटा मतलब जो सेंटर पे एंगल आपका बन रहा है, दैट इज योर थीटा। तो माइनर सेक्टर का फॉर्मूला क्या हो गया, थीटा अपॉन 360 पाई आर स्क्वायर। अब इसके बाद मेजर सेक्टर निकालना है, तो मेजर सेक्टर के लिए दो फॉर्मूले हो गए। या तो पहला फॉर्मूला ये आप लगा सकते हो कि पूरे सर्कल के एरिया में से माइनर सेक्टर के एरिया को माइनस कर दो, ठीक है, तो पूरे सेक्टर का एरिया, पूरे सर्कल का एरिया क्या हो गया, पाई आर स्क्वायर, और माइनर सेक्टर का एरिया क्या आ गया, थीटा अपॉन 360 पाई आर स्क्वायर। इसी को जब हम डेराइव करते हैं और सॉल्व करेंगे, तो हम एक कॉन्क्लूजन पे पहुंचेंगे कि अगर हमको इस वाले पार्ट की वैल्यू निकालनी है, जो हमारा मेजर सेगमेंट है वो बन तो इसी वाले आर के थ्रू रहा है, ठीक है, और इस वाले अगर आर्क के थ्रू बन रहा है तो इसका कनेक्शन डायरेक्टली इस एंगल से होगा। अगर ये वाले आर्क की, अगर इस जो मेजर सेक्टर है वो इस वाले आर्क से रिलेट कर रहा है, तो उसका कनेक्शन इस वाले एंगल से होगा जो सेंटर के उस तरफ बन रहा है दूसरी साइड में, मतलब रिफ्लेक्स ऑफ दिस एंगल, ठीक है। तो अगर ये 60 डिग्रीज है, तो इस वाले के लिए थीटा हम कितना ले सकते हैं, 300 डिग्रीज ले सकते हैं। तो फॉर्मूला एक ही रहेगा, माइनर सेक्टर के लिए थीटा की वैल्यू आप कितनी ले लोगे, 60 ले लोगे, क्योंकि आपको इतने पार्ट का एरिया निकालना है, और मेजर सेक्टर के लिए आप थीटा की वैल्यू कितनी ले लोगे, 360 ले लोगे, ठीक है, क्योंकि अब इतने पार्ट का एरिया निकालना है। अगर ये 60 डिग्री है तो ऑब्वियस सी बात है ये वाला एंगल कितने डिग्री का होगा, 300 डिग्रीज का होगा, क्योंकि पूरा जो कंप्लीट एंगल होगा वो 360 डिग्रीज का होगा। तो या तो आप वो फॉर्मूला यूज कर लो, या तो आप डायरेक्टली थीटा कैलकुलेट करके भी मेजर सेक्टर की वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं माइनर सेगमेंट की। तो माइनर सेगमेंट कौन सा रीजन है जो यहाँ पे आपको शेडेड पार्ट में दिखाई दे रहा है, APB। तो माइनर सेगमेंट बेटा हमारा कब आएगा, जब इस सेक्टर के एरिया में से इस ट्राइंगल के एरिया को आप क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, तो सेक्टर के एरिया आपका क्या हो जाएगा, थीटा अपॉन 360 पाई आर स्क्वायर, और उसमें से इस ट्राइंगल के एरिया को माइनस कर दोगे तो 1/2 r² साइन थीटा होता है, ठीक है। इसके बाद अगर हम मेजर सेगमेंट की बात करें, तो मेजर सेगमेंट के लिए आपको बेटा यहाँ पे कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो मेजर सेगमेंट के लिए आपको एरिया ऑफ सर्कल दैट इज पाई आर स्क्वायर में से आपको माइनर सेगमेंट के एरिया को माइनस करना पड़ेगा, पाई आर स्क्वायर में से एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट आपको माइनस करना पड़ेगा। तो ये चार फॉर्मूले हैं आपके एरियाज रिलेटेड टू सर्कल, जिसमें माइनर सेक्टर का फॉर्मूला होता है थीटा अपॉन 360 पाई आर स्क्वायर। मेजर सेक्टर के लिए चाहो तो आप ये फॉर्मूला यूज कर लो, नहीं तो थीटा डायरेक्टली कैलकुलेट करके आप उसको निकाल सकते हो। माइनर सेगमेंट की बात करते हैं, तो ये वाला पार्ट इज योर माइनर सेगमेंट, तो वो कैसे आएगा, जब इस पूरे सेक्टर में से आप इस ट्राइंगल के एरिया को माइनस कर दोगे। और मेजर सेक्टर कैसे आएगा, मेजर सेक्टर कौन सा पार्ट है, ये वाला पूरा पार्ट है, इस शेडेड पार्ट को अगर हम एक्सक्लूड कर देते हैं, तो सर्कल का वो पार्ट जो इस वाले ग्रेइश पार्ट में नहीं है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सर्कल के एरिया में से इस माइनर सेक्टर के एरिया को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। अब हम अपने क्वेश्चन पे आ जाते हैं। यहाँ पे हमको एक अच्छा सा उन्होंने रिलैक्सेशन दे दिया है कि हमको पाई की वैल्यू नहीं सब्सिट्यूट करनी है। अब देखो बेटा, सेगमेंट APB मतलब ये कौन सा सेगमेंट है, माइनर सेगमेंट है। तो माइनर सेगमेंट के लिए हमको क्या करना पड़ता है, माइनर सेगमेंट के लिए पहले तो हमको सेक्टर का एरिया निकालना पड़ेगा, उसमें से हमको ट्राइंगल के एरिया को क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो हमको कौन से सेगमेंट का एरिया मिलेगा, माइनर सेगमेंट का एरिया मिल जाएगा। थीटा कितना लेना है हमको यहाँ पे, 60 डिग्रीज लेना है, ठीक है ना। तो अगर 60 डिग्रीज आप ले रहे हो, तो 60 अपॉन 360, ठीक है, पाए आर स्क्वायर, और यहाँ पे आ जाएगा 1/2 r² साइन 60। इसका रेशियो बनेगा जाके 1/6 पाई आर स्क्वायर, और यहाँ पे साइन 60 कितना होता है, साइन 30 इज योर 1/2, साइन 60 इज योर व्हाट, √3/2। तो ये आ जाएगा 1/2 r² इंटू √3/2। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा इधर 1/6 पाई आर स्क्वायर माइनस 1/4
रूट थ्री आर स्क्वायर। ठीक है, अब इन दोनों में अगर हम कॉमन निकाल लेते हैं तो यहाँ से कॉमन अगर हम निकाल रहे हैं तो आर स्क्वायर हमारा कॉमन आ जाएगा, ठीक है, और उसके साथ साथ हम 1/2 कॉमन निकाल सकते हैं, आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा और 1/2 कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास इसमें क्या बचेगा, ये बचेगा हमारा 1/3 pi बचेगा, और उधर हमारे पास बचेगा √3/2। तो आर स्क्वायर इंटू 1/2 pi/3 माइनस √3/2, तो ये आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? अगर इससे हम मैच कर लेते हैं तो ये वाला ऑप्शन तो हमारा गलत है, ठीक है, अगर उसकी बात करें तो π/6 और ये आ जाएगा √3/2, तो ये भी आपका गलत हो गया। आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। कभी कभी अपने आप सॉल्यूशंस को आपको ऑप्शंस के हिसाब से चेक भी करना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने कम्प्लीटली उसको सॉल्व करके नहीं दिया होता है, ठीक है, तो आप वो वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन यहाँ पे मैच कर रहा है, तो ऑप्शन थर्ड विल बी योर करेक्ट वन। नाउ द नेक्स्ट वन इज अ सिलेंडर, अ कोन एंड अ हेमिस्फीयर आर ऑफ द सेम बेस, उनका बेस कैसा है, सेम है, और उनकी हाइट भी कैसी दी गई है, सेम दी गई है, तो उनके वॉल्यूम्स का रेशियो क्या होगा? ठीक है, तो अगर आप इसमें देखो तो एक सिलेंडर अगर आप यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हो, ठीक है, एक सिलेंडर हो गया, फिर बोला है एक कोन, तो इसी में हमने इंस्क्राइब करके एक कोन बना दिया और इसी में हमने एक बना दिया आपका हेमिस्फीयर, ठीक है, तीनों की कंडीशन क्या बोली है कि तीनों का आपका हाइट क्या होगा, सेम होगा, और तीनों का बेस क्या होगा, सेम होगा। बेस देने का सेम मतलब यही है कि तीनों जो हैं वो सेम डायमीटर्स पे हैं, तीनों के रेडियस हमारे क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो रेशियो किसका निकालना है हमको, वॉल्यूम्स का रेशियो निकालना है, तो इसी ऑर्डर में आप लिखोगे उसका रेशियो, सिलेंडर के वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या हो जाता है आपका, ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। और एक चीज़ और समझ लीजिए, जो आपका ये हेमिस्फीयर होता है ना बेटा, तो हेमिस्फीयर में ये पॉइंट जो होता है वो तुम्हारा रेडियस होता है, ये पॉइंट तुम्हारा रेडियस होता है, और ये भी तो रेडियस होता है, मतलब कि जो हेमिस्फीयर की हाइट होगी और जो हेमिस्फीयर का रेडियस होगा वो क्या हो जाएगा आपका, सेम हो जाएगा, एच इज इक्वल्स टू आर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने पहले यहाँ पे रेशियो लिया है किसका, वॉल्यूम का सिलेंडर के, तो पाई आर स्क्वायर एच, उसके बाद हमको लेना है कोन का, तो कोन का जो वॉल्यूम होता है वो सिलेंडर के वॉल्यूम का क्या होता है, 1/3 होता है, तो 1/3 πr² और हेमिस्फीयर दैट इज व्हाट, 2/3 πr³। मैम इसमें तो एच कहीं आया नहीं, अभी बताया कि रेडियस जो होता है वो हाइट के इक्वल होता है, तो अगर आप इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख लेते हो तो ये आ जाएगा 1/3 πr² और यहाँ पे आ जाएगा 2/3 πr² मतलब कि पाए आर क्यूब को हमने ऐसे लिखा, पाए इंटू आर इंटू आर इंटू आर, आर स्क्वायर को ऐसे ही लिखे रहने दिया है और आर की जगह एच कर दिया है, ठीक है। अब देखिए रेशियो है तो ये वाली सिमिलर वैल्यूज़ क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो गई, तो 1:1/3:2/3 एलसीएम आप ले लोगे तो 3:1:2, तो ये आपका आ गया आंसर 3:1:2, ऑप्शन 2 इज करेक्ट, ठीक है। सारे फॉर्मूले अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, ठीक है, सरफेस एरियाज़ के, TSA के, LSA के, वॉल्यूम के, जितने भी सॉलिड्स आपके उसमें चैप्टर्स में हैं सारे फॉर्मूले अच्छे से रिवाइज करके जाइएगा। क्वेश्चन नंबर 23, अ रेक्टेंगुलर शीट ऑफ पेपर, एक आपका रेक्टेंगुलर शीट है, ठीक है, जिसका लेंथ आपको कितना दिया हुआ है, 44 cm दिया हुआ है और 18 cm दिया हुआ है, ठीक है। इसको क्या किया गया कि सपोज़ आपके पास ये एक है रेक्टेंगुलर शीट, ठीक है, इस रेक्टेंगुलर शीट को जब आप ऐसे फोल्ड करोगे, इस तरीके से अगर हम इसको फोल्ड कर लेते हैं, ठीक है, देखिए इधर अगर इसको हमने इस तरीके से फोल्ड किया तो ये आपका क्या बन रहा है, एक सिलेंडर बन रहा है ना, तो एक रेक्टेंगुलर शीट को हमने क्या किया, उसके लेंथ के अलोंग हमने ऐसे फोल्ड करके एक सिलेंडर बना लिया, ठीक है। जब ये सिलेंडर बना तो बेटा जो इसका ये था लेंथ जो था वो तो अब उस सर्कल का क्या बन गया, सर्कमफ्रेंस बन गया, बाउंड्री बन गया, ठीक है, तो मतलब 44 जो था वो अब सर्कमफ्रेंस के इक्वल है, मतलब 2πr के इक्वल है। अब 44 इज इक्वल्स टू 2 × 22/7 ×
दैट रेडियस, तो यहाँ पे आपका 44 से ये कैंसिल हो गया, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, 7 सेंटीमीटर्स आ गई. ठीक है, रेडियस आपको कितना मिल गया, 7 मिल गया. अब हमको क्या करना है, उसी सिलेंडर का वॉल्यूम फाइंड आउट करना है. तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होगा, पाए आर स्क्वायर एच 22/7 इंटू 7 इंटू 7. और हाइट बेटा हम कितनी लेंगे, जब ऐसे फोल्ड किया था तो जो इसका ब्रेथ था दैट वॉज इक्वल्स टू इट्स हाइट ओनली, एंड दिस विल बिकम द सरकमफ्रेंस. तो यहाँ पे हाइट हम ले लेंगे 18, 7 से 7 आपका हो गया ये कैंसिल. इधर आ जाएगा आपका ये 154 इंटू 18, देन 7, 97 एंड 9, 18 प्लस 9 विल गिव यू व्हाट, 27, 2772 सेंटीमीटर क्यूब इज योर आंसर. ठीक है, माइट बी देयर इज अ मिसप्रिंटिंग इन द ऑप्शंस, बट द करेक्ट वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर इज योर 2772 सेंटीमीटर क्यूब. नाउ द नेक्स्ट टू क्वेश्चन, आप सबको पता है कि आपके MCQs में जो आपका 19 क्वेश्चन है और जो आपका 20 क्वेश्चन है, ठीक है, जो 19th एंड 20th क्वेश्चन जो आपका है वो आपका एक assertion बेस्ड क्वेश्चन आपको मिलेगा. तो उस तरह के भी questions को practice करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम target high करते हैं ना तो हमारे लिए एक एक question बहुत value करता है. ठीक है, तो इफ़ 10 ऑफ द पॉलिनोमियल k स्क्वायर प्लस 9x स्क्वायर प्लस 45x प्लस 6k, आप देख रहे हो पहले से ही अपने क्वाड्रेटिक फॉर्म मतलब जनरल फॉर्म में दिया गया है, क्योंकि कभी कभी कंफ्यूज करने के लिए उनके कोफिशियंट्स को इधर उधर कर दिया जाएगा, b को c के प्लेस पे, c को b के प्लेस पे कर दिया जाएगा. ठीक है, अब बोला गया इनके जो जीरोज़ हैं वो एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं अगर, तो k की वैल्यू हमको 3 मिलेगी. तो पहले हमको assertion को तो सॉल्व करना पड़ेगा. ठीक है, तो यहाँ पे सॉल्व करते हैं, मान ले रहे हैं इसका जो एक फर्स्ट जीरो है वो हमारा के है, और जो इसका अनदर जीरो है वो उसका रेसिप्रोकल होगा, तो मतलब वो हमको 1/k लेना पड़ेगा. ठीक, अब अगर इसकी बात करें तो यहाँ पे कभी भी बेटा अगर रेसिप्रोकल्स की बात आ जाए तो कभी भी तुम क्वेश्चन को सम ऑफ द जीरो से ऑपरेट मत करना, क्योंकि वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगा, उसके लिए तुमको सब्सटीट्यूशन मेथड वगैरह यूज़ करके वैल्यू निकालनी पड़ेगी. हमेशा किसको आपको यूज़ करना है, प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज़ को. क्यों, क्योंकि के से के हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल, और वन इज़ द न्यूमेरिकल वैल्यू, वो आपको मिलेगी जब आप इन दोनों को क्या करवाओगे, मल्टीप्लाई करवाओगे. तो हम एक काम कर रहे हैं, पहले इसका सम ऑफ जीरो निकाल ले रहे हैं. सम ऑफ जीरो आपका क्या आएगा, अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल्स टू क्या होता है, माइनस का बी बाय ए, माइनस का बी बाय ए, माइनस बी बाय ए का मतलब माइनस का 45 अपॉन में आ जाएगा के स्क्वायर प्लस 9. अब देखो इसको सॉल्व करना कितना कॉम्प्लिकेटेड होगा हमारे लिए. ठीक है, के का वैल्यू कैसे निकालेंगे, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, फिर पहले तो एलसीएम लो. अभी एक काम करते हैं, हम लोग प्रोडक्ट वाला फाइंड आउट करते हैं. तो के इंटू 1/k, प्रोडक्ट ऑफ जीरो इज इक्वल्स टू व्हाट, सी बाय ए. C कितना है आपका, 6k दिया हुआ है, और A कितना दिया हुआ है, k स्क्वायर प्लस 9 दिया हुआ है. ठीक है, k से क्या हो गया हमारा, k कैंसिल, 1 इज इक्वल्स टू क्या आ गया, 6k अपॉन k स्क्वायर प्लस 9. कुछ क्वाड्रेटिक बनती हुई नज़र आ रही है आपको, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करवा लेंगे तो ये आ जाएगा k स्क्वायर प्लस 9 इज इक्वल्स टू 6k. इसको थोड़ा सा असेंबल कर लो, तो k स्क्वायर माइनस 6k प्लस 9 इज इक्वल्स टू 0. अब 9 के ऐसे फैक्टर्स बना लीजिए कि आपका माइनस का 6 आ जाए, तो k स्क्वायर माइनस का 3k, माइनस का 3k प्लस 9 इज इक्वल्स टू 0. तो यहाँ पे आ जाएगा k, k माइनस 3, माइनस 3, k माइनस 3 इज इक्वल्स टू 0. ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा आपका k माइनस 3 इज इक्वल्स टू 0. तो k की वैल्यू कितनी आ गई, 3 आ गई. सॉल्व करने के बाद ये तो पता चला कि हमारा assertion ठीक है. ठीक है, सॉल्व कर लिया, ये पता चला assertion इज करेक्ट. अब रीजन इसका क्या दिया हुआ है, कि x माइनस a इज अ फैक्टर ऑफ द पॉलिनोमियल px, देन a इज अ जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल. इससे इसका कोई भी कनेक्शन नहीं दिख रहा हमको दूर दूर तक. ठीक है, तो ये हमारा assertion तो ठीक है, पर इसका जो रीजन है वो इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, इस वजह से ऑप्शन 2 इज योर करेक्ट वन. ठीक है, नाउ द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस स्लाइड इज योर दिस वन, द पॉलिनोमियल पी एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस 1 हैज नो रियल जीरोज. ठीक है, अ पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन ऑलवेज हैव एन रियल जीरोज. तो इसमें बेटा assertion तो ठीक है हमारा, ठीक है, इसके हमारे रियल जीरोज तो एग्जिस्ट करेंगे नहीं. कैसे निकालोगे, नो रियल जीरोज, नेचर ऑफ जीरोज कैसे निकालते हैं हम लोग, डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला यूज करके. क्या होता है, डी इज इक्वल्स टू बी स्क्वायर माइनस का 4ac.
ठीक है, बी की वैल्यू यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो ये सिस्टमेटिकली लिखा हुआ है हमारा। अब बी स्क्वायर की वैल्यू अगर लोगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा माइनस फोर इंटू पी इंटू वन, तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर पी, जो कि आपका एक पॉजिटिव सा वैल्यू लग रहा है ठीक है हमको, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसके नो रियल जीरोज होंगे, तो ये तो सही बात बोल रहे हैं ठीक है। अब इसके बाद बोल रहा है कि अ पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन ऑलवेज हैज एन रियल जीरोज, ठीक है, तो रीज़न इसका क्या हो जाएगा, आपका फॉल्स हो जाएगा। रीज़न इसका इससे रिलेट नहीं कर, मतलब एसर्शन ठीक है पर रीज़न गलत है, एक्सप्लेनेशन वाली बात नहीं है, रीज़न गलत है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, थर्ड आ जाएगा। सो स्टूडेंट्स, इन दिस वे वी हैव कम्प्लीटेड टोटल 25 MCQs इन विच आई हैव ट्राइड टू कवर अप ऑल द चैप्टर्स ऑलमोस्ट। अब आप लोग को ये बताना है कि इन 25 क्वेश्चंस में से आपके कितने MCQs ठीक हुए हैं, क्योंकि बेटा मैं ये चाह रही हूँ कि आप लोग के 20 MCQs में से एक भी MCQ गलत नहीं हो ठीक है। तो आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपके 25 MCQs में से हाउ मेनी MCQs यू हैव अटेम्प्टेड करेक्ट, एंड आई एम जस्ट विशिंग यू अ गुड लक फॉर योर मैथ्स पेपर। थैंक यू ऑल एंड हैव अ नाइस डे।